अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है कि आप भाई और दोस्त सारे खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है ऑस्ट्रेलियन पैरट का ब्रीडिंग सीज़न और ये ब्रीड कब करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो जानने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलें दोस्तों, वीडियो का टॉपिक शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है, अभी गर्मी के दिन है और अगस्त का महीना है। बस गर्मियां ख़त्म होने के करीब ही हैं और सर्दियां शुरू हो गई हैं। तो इनका ब्रीडिंग जो सीज़न है वो है सितंबर से, अगला महीना है। बस ये अभी क्रॉस करके मटकियाँ तैयार करेंगे। तो ये आप मेरी मादा है, ये ग्रीन कलर की, ये आप देखें ग्रीन और येलो शेड में जो मादा है वो मटकी तैयार कर रही है। वो देखें अंदर पर शर घास भूस पड़ी है। तो इंशाल्लाह ये अंडे देगी अगले महीने या अगले महीने तक। तो अगर ज़रूरी नहीं है कि इनका फ़िक्स सीज़न ही हो कि ये सितंबर से ले कर मार्च तक ही ब्रीड करते हैं। ये पूरा साल ही ब्रीड करते हैं और क्या कहते हैं, ये पूरा साल ब्रीड करते हैं। पर इनकी केयर बहुत चाहिए होती है और इन्हें एनवायरनमेंट अगर होगी तो तोते पूरा साल ब्रीड करेंगे इंशाल्लाह ताला। अगर एनवायरनमेंट नहीं होगी तो कम ही चांस होंगे। तो अभी ये मटकी मैंने लगा दी है, वो देखें। तो इंशाल्लाह ये ब्रीड करेगी और सीज़न भी स्टार्ट होने वाला है, अगला महीने से सीज़न है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये अंडे भी देंगे और बच्चे भी निकालेंगे। मैंने हर चीज़ डालूँ, ये देखें आज मैंने छली डाली है इन्हें, ये खा गए काफ़ी हद तक। पालक शालक भी डाल देता हूँ कभी कभी। आप भी अपने तोतों को इस तरह उबले चावल, ये छली दिया करें, पालक शालक। इससे ये होता है कि ये अंडे भी ज़्यादा देते हैं और जिस्मानी कमज़ोरी भी पूरी होती है। और ये कैल्शियम भी रख दिया करें, ये देखें ये भी बहुत ज़रूरी होती है तोतों के लिए, ये जिस्मानी कमज़ोरी ख़त्म करती है। तो दोस्तों, उम्मीद है ये वीडियो देखकर आपको पता चल गया होगा कि इनका ब्रीडिंग सीज़न कौन सा है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अब मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।